अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं आपको एक अच्छा सा ऑयल बनाना सिखा रही हूँ। ऑयल ये होता है ऑयल जो ठंड वगैरह के लिए, और स्टार्ट कब लेना है, कौन सी उम्र में, किस लिए यूज़ होता है, किस चीज़ के लिए ये यूज़ होगा, और कितनी उम्र से लेके कितनी उम्र तक हम ये यूज़ कर सकते हैं, और कौन से मौसम में ये ऑयल यूज़ होता है। तो आज ये सब चीज़ें मैं आज इस वीडियो में बताऊंगी, ठीक है। पहले और वीडियो को एंड तक देखिएगा। ये बहुत ज़बरदस्त वीडियो है, बहुत अच्छी रेमेडी है, ये होम रेमेडी है और बहुत ज़बरदस्त सी मतलब रेमेडी है। ये बहुत सिंपल वे से, देखिए कितनी छोटी सी सिंपल वे से ये बनेगी। और अच्छा, ये मैं आपको बताती हूँ कि आज फर्स्ट स्टेप हम आपको बताते हैं कि ये किस लिए यूज़ होता है और कितनी उम्र के बच्चों में कितनी चीज़ों से यूज है। फर्स्ट स्टेप ये है हमारा कि न्यू बॉर्न बेबी से लेकर हम यूज़ करेंगे, ये 15 ईयर तक यूज़ इजीली कर सकते हैं और ये इफ़ेक्ट करता है और इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये बहुत ज़बरदस्त सा ऑयल बनता है। और जो छोटे बच्चे होते हैं, न्यू बॉर्न बेबी, जाहिर सी बात है उन्हें सर्दियों को कुछ पता ही नहीं होता कि ये सर्दी ठंड इस तरह से उनको ठंड लगती है। हम लोग कवर अप भी करते हैं फिर भी उनको ठंड लग रही होती है, क्योंकि वो न्यू बॉर्न बेबी होते हैं, इसलिए उनको फर्स्ट सर्दी तो उनके लिए खैर थोड़ी सी नुकसान पहुंचाती है, क्योंकि और जाहिर सी बात है फर्स्ट बेबी होता है तो हमें आइडिया भी नहीं होता है, सर दिमाग वगैरह सब घूम जाता है हमारा। हम क्या करें, इनको ठंड लग रही है, क्या कर सकते हैं हम उन लोगों के लिए। तो आज उसी चीज़ के लिए मैं यहाँ पर आपको एक अच्छा सा ऑयल बनाना सिखाऊंगी। और ये ऑयल बहुत ज़बरदस्त है, मैंने ट्राई करके देखा है, क्योंकि मेरे खुद 2 बेबीज़ हैं, उन 2 को मैं यही लगाती हूँ। जैसी सर्दी स्टार्ट हो जाती है मैं ये ऑयल बना कर रख लेती हूँ और इनके रोज़ रात पे सीने पे लगा के और इसको कवर करती हूँ और पैर के तलवों पे लगाती हूँ, ताकि बच्चों को ठंड ना बैठे। अच्छा, रहा सवाल ठंड हो या ना हो कि ये यूज़ कर सकते हैं, यूज़ नहीं कर सकते, यूज़ कर सकते हैं। इसको रोज़ डेली अपने बच्चों को इसको सीने पे लगाएं और पैर के तलवों पे लगाएं। 2 फिंगर से लेकर उसके पैर के तलवों पे लगाकर मोज़े पहनाकर उसको सुला दें, कभी भी उसे ठंड नहीं लगेगी। अगर सीना जकड़ा हुआ हो और पसलियाँ चलती हों, नज़ला हो, ज़ुकाम हो, ठंड बैठ गई हो, सीना काफ़ी जगड़ा हुआ हो, काफ़ी तकलीफ़ में हो बच्चा, ये ऑयल बहुत ज़बरदस्त है, लगा कर देखिए, बहुत तेज़ी से फ़र्क होता है इससे, इस ऑयल से। और बहुत सिंपल वे से इसकी इंग्रेडिएंट्स देखें कितने कम हैं। ये मैंने ली है सरसों का तेल, ये लिए हैं 2 लहसुन के जवे, और ये देखें हाफ से भी हाफ टेबल स्पून मैंने ये अजवाइन ली है, और ये मैंने हींग ली है चुटकी भर, देखें चुटकी भर हींग ली है। बहुत ज़बरदस्त ये ऑयल बनता है। जब जाहिर सी बात है बच्चे की पैदाइश के बाद किसी को कुछ अंदाज़ा ही नहीं होता हमें क्या करना है क्या नहीं करना, फर्स्ट बेबी है उसमें तो बिल्कुल अंदाज़ा नहीं होता हमें करना ही क्या है इसके अंदर। तो ये बहुत ज़बरदस्त ऑयल है, सीना भी नहीं जकड़ेगा, ऐसा कुछ भी। रोज़ डेली आप अपने बच्चों को ये 2 फिंगर से लें, 2 फिंगर से ही सीने पे लगाएं और 2 फिंगर से ही इनके पैर के तलवों पे लगा के मोज़े पहनाकर उसको कवर अप कर दें, ठीक है। अब हम अपनी रेसिपी की तरफ आते हैं, ये बनता कैसे है। ओके व्यूअर्स, अपने यहाँ इसको पकाने की तैयारी आ चुकी है, इसलिए मैं आपको बताती हूँ रेसिपी इसको किस तरीके से बनाना है। हमने एक छोटी सी पतीली ले ली है जो रफ़ हो हमारे घर में हमारे पास, तो हम उसमें ऑयल बना सकते हैं। ये मैं ऑयल इसके अंदर डाल रही हूँ, ठीक है। ये ऑयल आप काफ़ी सारा बनाकर स्टोर भी कर सकते हैं, और हल्का हल्का गरम अगर ये लगाएंगे, ज़्यादा सीना जकड़ा है, पसलियाँ चल रही हैं, हल्का गरम करके लगाएंगे, बहुत तेज़ी से फ़ायदा होगा इसको, बहुत तेज़ी से फ़ायदा होगा। बच्चों के लिए बहुत ज़बरदस्त है, ऐसा में बच्चों का समझ नहीं आता क्या करना है नहीं करना है। ये न्यू बॉर्न बेबी वगैरह 1 मंथ का बच्चा हो, 2 मंथ्स का बेबी हो, 6 मंथ, 7 मंथ का, 8 मंथ का, पूरी 15 ईयर्स तक हम इसको यूज़ कर सकते हैं ईजीली। अच्छा व्यूअर्स, अब ये देखिए, ये ऑयल देखिए कितने अच्छी तरीके से बुलबुले बन रहे हैं। देखिए कितने अच्छे तरीके से इसके बुलबुले बने हैं। जब ये हमारा सरसों का तेल जो है, जब ये कलर चेंज करने लग जाएगा, तब हमें इसके अंदर चीज़ें ऐड करनी है, और किस तरीके से करनी है ये भी मैं आपको बताऊंगी।
इस तरीके से आपको ऐड करनी है इसके अंदर। ये देखिए व्यूअर्स, ये देखिए ये खूब तेज़ी से पकने लग गया है और इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है माशाल्लाह। मतलब ये बहुत ज़बरदस्त ऑयल, देखिए कितनी तेज़ी से इसने अपना कलर चेंज करा, येलो से ये वाइटनिश पे आ गया। हम अब अपने स्टोव को बिल्कुल स्लो कर देंगे। ये हमने स्लो कर दिया इसको, ठीक है। स्लो करने के बाद हम इसके अंदर डालेंगे ये लहसुन, ताकि अच्छे तरीके से करकरा आ जाए। ये व्यूअर्स, ये देखें लहसुन ने कलर बिल्कुल चेंज कर दिया, ये देखिए बिल्कुल काला काले से हो गया है, ठीक है। ये बहुत अच्छा होता है इस तरह होना। अब बिल्कुल लो फ्लेम हमने इसकी रखी हुई है। लो फ्लेम रखने के बाद हम इसके अंदर अजवाइन ऐड करेंगे। ये देखें बहुत ज़बरदस्त, इसकी खुशबू बहुत ज़बरदस्त होती है। हमने अजवाइन इसके अंदर ऐड कर ली है। अजवाइन बिल्कुल काली काली सी होने लग जाए तो इसका मतलब ये हमारा ऑयल बस पकने की तरफ ही आ चुका है। बहुत इजी से ये बन जाता है, इजीली बन जाता है ये। और अब हम इसके अंदर देखें अजवाइन बिल्कुल ब्लैक ब्लैक सी हो गई है। मैं आपको दिखा देती हूँ स्पून के ज़रिए इसको। ये देखिए, ये देखिए अजवाइन बिल्कुल ब्लैक ब्लैक सी हो चुकी है। और अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे ये पिंच, जो हमने पिंच के बराबर हींग दी है। इसको हम यूँ अच्छी तरीके से चला लेंगे। अब हम इसे 5 से 10 मिनट के लिए इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। ये हल्की आंच पे पक रहा है ताकि हर चीज़ की तासीर ऑयल में आ जाए। ओके व्यूवर्स, ये रेडी हो चुका है। देखें अभी हल्का सा हॉट है, गर्म है। ये मैंने एक कंटेनर ले लिया है, इसके अंदर मैं इसको डाल दूँगी। और इससे पहले मैं आपको कुछ बातें बता दूँ इसको यूज़ करने का तरीका। इसको आप सीने पे बच्चों के लगा कर 2 फिंगर से लेकर उसको सीने पे लगा कर उस पर एक कपड़ा डाल के कोई कपड़ा बना लेगा, वो कपड़ा सीने पे ढक कर फिर उसकी शर्ट नीचे करते हैं। और फिर वो लगाने के बाद उसकी शर्ट नीचे करके उसके ऊपर कपड़ा डाल के शर्ट नीचे करते हैं। मोज़े भी एक अलग बना लिएगा ताकि ऑयल जो है अगर लगे भी तो वो मोज़े ख़राब भी हो जाए तो आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। 2 उंगली से आप पैरों के तलवों पे लगाकर वो मोज़े एक रफ़ मोज़े ज़रूर बनाइएगा ताकि वो रेगुलर पहनाएं। और रोज़ वो जो कपड़ा जो मैंने आपको सीने पे ढकने के लिए बोला और उसकी शर्ट नीचे रखने के लिए, उससे ये ढका रहेगा। और हल्का नीम गरम, ज़्यादा तबीयत ख़राब हो तो हल्का नीम गरम ये यूज़ करें, बहुत तेज़ी से फ़ायदा करेगा। वैसे तो आप ऐसी भी यूज़ कर सकते हैं, वैसे मसला नहीं है। ठंडा होने के बाद हम इस कंटेनर में इसको डाल कर एयर टाइट करके इसको काफ़ी टाइम तक यूज़ कर सकते हैं। ये ठंडा हो चुका है। ये देखिए मैंने छन्नी, ये जैसे इस टाइप की मैंने कुप्पी और छन्नी ली हुई है, वो क्योंकि ताकि ये सब छन जाए, ये सब समेट नहीं जाएगा हम। और अब हम इसके अंदर ये ऑयल डालेंगे। ये देखिए सारा ऑयल हमने इसके अंदर डाल दिया है। और ये देखेंगे हम ऑयल स्टोर करके रखेंगे सारा। ऑयल निकाल लिया है और ये देखिए ये ऑयल रेडी हो चुका है। ये देखिए व्यूअर्स, ये ऑयल रेडी हो चुका है। आप इसको बहुत सारा बनाकर भी स्टोर कर सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ा थोड़ा बनाकर ही इसको यूज़ करती हूँ। बहुत इजी है, इसलिए ये तो 5-10-2 मिनट्स में भी बन जाता है। और ये होम रेमेडी ट्राई करके देखें, ज़रूर आपको अच्छी लगेगी। और ये मैंने अप्लाई करके देखा है अपने बच्चों के लिए और ये बहुत ज़बरदस्त सा है ऑयल। यूज़ करके दें, दिल से दुआएं देंगे। और चलें ठीक है, अब हमारा ऑयल रेडी हो चुका है। और अल्लाह हाफ़िज़।